दोस्तों ऐसे बाबा को तो बम से उड़ा देना चाहिए। दोस्तों देखिए, ये बाबा सोई हुई लड़की का चैन, मोबाइल, पैसे को चुरा लेता है और इस बारे में लड़की को कुछ भी पता नहीं होता। जब भी लड़की सोकर उठती है तो अपने हाथ में मोबाइल को ना पाकर परेशान होने लगती है और अपने सामान को इधर उधर ढूंढने लगती है। तो ये लड़की बाबा से पूछती है तो बाबा साफ साफ मना कर देते हैं और बोलते हैं कि मैंने कुछ भी नहीं देखा। उतने में वहाँ एक लड़का भी आ जाता है और बोलता है कि तुम्हारा चैन, मोबाइल, पैसा सारे इस बाबा ने ही चुरा है। फिर ये लड़की बोलती तुम पागल हो गई है कि बाबा कभी चोरी नहीं करते। ये बाबा सारे इल्जाम लड़के पर ही डाल देता है। लेकिन दोस्तों अंत में हुआ बाबा के साथ कुछ ऐसा जिसे लेकर आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन यहाँ भी झंडे को थोड़ा सा भी सम्मान करते हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद जरूर से लिखे। और अंत में ये लड़का बाबा के बाल खींचता है तो वो बाबा नकली होते हैं और जल्दी से जल्दी लड़की का सारा सामान दिखा देता है। दरअसल ये बाबा लड़की का सामान चुरा रहा होता है तो लड़का देख लेता है, पुलिस को बुला लेता है।